दोस्तों आपने आजकल की पुलिस को महंगी महंगी और बड़ी बड़ी गाड़ियों का इस्तेमाल करते हुए तो जरूर देखा होगा, लेकिन ब्राजील में आप पुलिस को भैंस पर बैठे हुए देख सकते हैं। क्योंकि ब्राजील पुलिस को जब भी अमेज़न जंगल की पेट्रोलिंग करनी पड़ती है तो वो किसी सुपर कार का नहीं बल्कि भैंस का इस्तेमाल करती है, क्योंकि भैंस के पैर कीचड़ में फिसलते नहीं और वो जंगल के लिए कंफर्टेबल भी रहती है। और दोस्तों क्या आप जानते हैं घोड़ा 360 डिग्री तक देख सकता है, और इतने नहीं बल्कि घोड़ा खड़ा खड़ा भी सो सकता है, क्योंकि घोड़े के पैर बहुत ज्यादा मजबूत होते हैं। और दोस्तों क्या आप जानते हैं इस दुनिया में ऐसा कौन सा जानवर है जिसके दूध का दही नहीं जमता? आप मुझे इसका जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।